हाय सांग माने चलतु आज बनवा आलू कषा। देखो ये मुझे छोट छोट आलू नहीं आपको भल भाव में धोईदबा। आपण चाहिए ये बड़ आलू नहीं पारे। एवं चलतु गोटे प्रेसर कुकर आम आलू को सिझेदबा। चलतु कवर करी गोटे सीटी आसवा को छाड़ीदबा। एवं चलतु अदा रसुण को आम छेचिदबा। देखो आम सीटी आसी सारा। एवं चलतु कवर बाहर करदबा। एवं सब आलूर चोपा छड़ेदबा। देखंतु आलूर चोपा छड़े देले। एबे चलंतु गैस ऑन करवा। गोटे पैन रे आमे सोरिष तेल नबा। देखंतु तेल गरम हो आसलानी। फुटण पई सोरिष दबा। किछि सुखा लंका दबा। जो काटिक रखिथिले पियाज को एथरे ऐड करि दबा। आको भल भाव फ्राए करि दबा। देखो पियाज भल भाव फ्राए हो सारा। जो अदा रसुण छेचिक रखिथिले ए चलतु एथिरे ऐड करि दबा। आको भल भाव फ्राए कर दबा। जो आलू रखिथिले सिझेकी एथिरे ऐड कर दबा। एथिरे लंका गुंड, हळदी गुंड, धनिया और जीरा गुंड मुझे मिसेकी नहीं जाइली। एथर गोटे चामच से ऐड करदेली। गरम मसला गुंड दे आपको भल भाव आम गोलई दबा। एथिरे स्वाद अनुसार लुण एथिरे ऐड करवा। टिके हल्का पानी दबा। आपको भल भाव मिसई दबा। किछि समय आपको आम कवर करी छाड़ी दबा। कवर बाहर करवा। आपको भल भाव पुणी मिसई दबा। भल भाव आम कषि नबा। देखो केते सुंदर भाव आमर प्रस्तुत हो जाइए आलू कषा। एवं चलते गोटे सर्विंग प्लेट को बाहर करदबा। आपण माने एई भली भाव घरे प्रस्तुत करंतु। पखाला संगरे खांतु नले रुटी संगरे भी खांतु। यह बहुत बढ़िया लगे खाइबा पई। केमती लागिला मोर वीडियो आपण माने कमेंट करके जणेबे। धन्यवाद। जय जगन्नाथ सांग माने।